जो भी आप कर रहे हैं ना, फॉर एग्जाम्पल इफ यू आर स्टडिंग टुमारो, तो डे बिफोर आप एक टू डू लिस्ट बनाइएगा। टू डू लिस्ट आपको बहुत ज्यादा फोकस करेगी आपको अपना डे ऑर्गेनाइज करने में, कल क्या करना है। कई बार क्या होता है कि यू जस्ट वेकअप एंड यू डोंट नो व्हाट टू डू, कब वो क्या पढ़ना है। बट अगर आपके पेपर वो चीज़ लिखी हुई है कि आपको क्या करना है आज, तो उससे आप काफी डिसिप्लिन रहेंगे। वन थिंग इज फॉर श्योर, डिसिप्लिन इज द मोस्ट प्रायोरिटी, मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग व्हाइल प्रिपेयरिंग फॉर एनी एग्जाम। So hi everyone, my name is Manish Mishra and I welcome you all to another episode of RBI Grade B 2022 Topper Series. Today with me is Mr. Kunal Chaudhary, who is currently working as RBI. He was the topper. He cleared the examination of 2022 and secured 84 rank. So hi Kunal, and I welcome you to the channel. Thanks. So first of all Kunal, I would like to introduce you to the students. Hi everyone, my name is Kunal Chaudhary. I have done my graduation in Physics Honours from ASHT College, Delhi University. And I have worked in State Bank of India for 18 months and currently I am working here in RBI. Alright Kunal, so starting from Physics Honours and then going to SBI and then RBI. So I would first want to know about the journey from being a Physics Honours graduate to this SBI PO. RBI PO bhi hum aayenge, but let's start with the initial journey. Okay. So, sir, initially when I graduated from my college, so I was not sure about ki kya karna life mein aage. Abhi ek tha ki defense karna hai, but defense nahi ho paya tha for some reasons. Then I started giving every exams and failed in 19 prelims to be exact before clearing SBI PO. So in 2020 it changed for me. In 2020 everyone was getting loose ki exam kab ho kab nahi hoga. They were not sure about it. So I took this as an opportunity and started working harder on my preparation. And fortunately, I prepared so well and managed to crack the exam in the second attempt of SBI. All right. So I think ये बहुत ही beautiful चीज़ है कि 19 times pre में fail होने में किसी भी examination में, और उसके बाद भी ये it shows that you were persistence, determination जो थी आपकी that was very high. And yes, one very important thing which I noticed here कि आपदा को अवसर में बदला है आपने कोविड के, राइट? एवरीवन वाज यू नो देयर वाज अ ह्यू एंड क्राई अबाउट द कोविड 19, बट यू टुक इट एज एन अपॉर्चुनिटी. वेरी वेल डन, आई कांग्रेचुलेट यू वंस अगेन ऑन दैट. थैंक यू सर. ओके, सो अपॉर्चुनिटी पे अगर हम आ रहे हैं, तो 2020 में जब आपने एग्जाम क्रैक करना शुरू करा, तो अब आपने बहुत सारे एग्जाम्स दिए थे, राइट? तो क्लियर कितने हुए उसमें से 2020 के बाद से? सर, 20 के बाद आई गॉट एसबीआई पीओ, IPS PO, IPS clerk, and eventually I joined SBI PO only. Okay, so basically teen jobs aapke haath mein, you had three jobs that time, yes. So you decided to join SBI PO. So why SBI PO, if I may ask you this question? Sir, ये तो मतलब काफी हर कोई जानता है कि SBI का नाम है market में, तो and career opportunities ज़्यादा हैं as compared to growth की देखी जाए, तो security भी है and opportunities भी ज़्यादा हैं उसके अंदर, तो that's why. ठीक है. तो when you joined as an SBI PO officer, so उसके बाद of course you must be knowing about RBI, everyone knows about it. Yes, at least note तो हम use करते हैं, तो उसमें तो देखा ही होगा सबने कि RBI लिखा होता है. तो उसके बाद SBI में join करने के बाद this journey started कि हम मेरे को RBI पहुंचना है. तो how did it start and what motivated you to join RBI? Sir, at least what motivated you to prepare for it? Okay. सर, मोटिवेशन आई गेस वो स्टार्टिंग से थी. बिफोर जॉइनिंग एसबीआई ओनली आई वाज क्लियर इन माय हेड कि मुझे आरबीआई जाना है. आई वांट स्टे हियर फॉर लॉन्ग बिकॉज अगेन द करियर अपॉर्चुनिटीज इन आरबीआई इज मच हायर एज कम्पेयर टू एसबीआई. सो एंड बैंकिंग इंडस्ट्री में एसबीआई से ऊपर सिर्फ एक ही चीज है, वो है आरबीआई. सो अगर बैंकिंग इंडस्ट्री में आ चुका हूँ, तो वाई नॉट गो टू द टॉप ऑफ इट. सो इसलिए किया था. एंड प्रिपरेशन मैंने एसबीआई के मतलब कि साथ साथ ही शुरू कर दी थी व्हेन आई वाज वर्किंग एसबीआई ओनली. ओके, तो इसके अलावा कोई और रेगुलेटरी बॉडीज एग्जाम दिए हो आपने? हाँ सर, दिए थे मैंने. व्हेन आई वाज प्रिपेयरिंग फॉर आरबीआई, आई थॉट कि साइड बाय साइड दे देता हूँ कुछ और, कि जस्ट इन केस आरबी नहीं हुआ तो आई विल एंड अप इन मे बी अदर रेगुलर बॉडी. सो आई प्रिपेयर्ड फॉर नाबार्ड, एनएचबी एंड आरबी असिस्टेंट ऑल्सो, बट आई फेल्ड इन every one of them. Like, so again you failed in these three examinations. Yes, regulatory in bodies. So I think this is a very interesting thing about you, that you are not losing the confidence, that you are not giving up. I think everyone should learn from it, because generally ये होता है कि when you get failed in various examination, तो ये होता है कि यार demotivation आ जाता है कि यार नहीं हो पा रहा, छोड़ देते हैं, let's get to something else. But ठीक है, that's very
यू नो काफी एनकरेजिंग है ये, मुझे लगता है कि आने वाले एस्पिरेंट्स के लिए कि भाई हाँ ठीक है हमें लगे रहना। ठीक है, तो अब हम आ जाते हैं प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी के ऊपर, बट बिफोर दैट आई वुड लाइक टू नो दिस थिंग कि व्हाइल वर्किंग इन एसबीआई वी ऑल नो, नॉट ओनली एसबीआई, इन एवरी बैंक वी ऑल नो दैट देयर इज अ ह्यूज वर्क प्रेशर, द टाइमिंग्स आर नॉट डेफिनेट, स्पेशली फॉर द ऑफिसर्स लेवल पीपल। सो हाउ डिड यू मैनेज टू डू ऑल थिंग, बिकॉज ड्यूरिंग द कॉन्वर्सेशन यू टोल्ड मी दैट यू वर पोस्टेड इन उड़ीसा यस सर, एंड यू आर फ्रॉम दिल्ली, राइट? तो ऑफ कोर्स यू मस्ट बी लिविंग अलोन विदाउट फैमिली, डेफिनेटली तो खाना भी बनाना होगा, राइट? कपड़े भी धोने होंगे, सब कुछ करना पड़ेगा, तो इन सब चीजों में पढ़ाई करना काफी मुश्किल हो जाता है, तो हाउ डिड यू मैनेज दैट? सर, डेफिनेटली मुश्किल था। कुछ चीज़ों पर कॉम्प्रोमाइज करना पड़ा मेरे को, जैसे कि खाने का अगर है तो सम थिंग्स टेक टाइम टू गेट कुक्ड, तो उसको रिप्लेस करने के लिए आई वॉज लिविंग ऑन मैगी ओनली, कि मैगी से पेट भर लेंगे अभी, बट अभी प्रायोरिटी समथिंग एल्स, तो उस पर मैंने फोकस ज़्यादा फोकस किया था। एंड रही बात टाइमिंग्स को लेके एंड एसबीएम प्रेशर को लेके, अब था प्रेशर बट इट्स ऑल्सो डिपेंड्स ऑन इंडिविजुअल इंडिविजुअल कि उस प्रेशर को कैसे वो लेता है, एज अ मोटिवेशन या फिर डीमोटिवेशन। आई टू केट मोटिवेशन कि अगर मैं यहाँ पे रहूँगा तो प्रेशर बढ़ता रहेगा, एंड अगर प्रेशर बढ़ रहा है तो द ओनली वे टू एंड इट कि चलो कुछ प्रिपेयर करते हैं, लेट्स ट्राई इट फॉर समथिंग बेटर। सो दिस वॉज द ओनली थिंग विच कीप केप्ट मी मोटिवेटेड ऑल द टाइम। एंड टाइमिंग्स, यस टाइमिंग्स, आई वॉज लकी ऑल्सो बिकॉज मैनेजर्स काफी अच्छे थे उसमें, तो दे सपोर्टेड मी एंड दे अलाउड मी टू लीव ब्रांच एट 6 PM ओनली, इट्स वेल। बट दैट्स ऑल्सो वेरी डिफिकल्ट, आई मीन 6 बजे ब्रांच छोड़ना, उसके बाद घर पहुंचना, तो वर्क जो स्टडी आवर्स थे वो क्या थे आपके? आई मीन पूरा दिन तो बैंक में ही चला गया, राइट? तो व्हाट वर द स्टडी आवर्स? सर स्टडी आवर्स मेरे थे, जैसे स्टार्टिंग करते हैं मॉर्निंग से, तो आई यूज टू वेक अप एट 4 AM एंड स्टडी टिल 9 AM, फिर 9 से 10 रेडी होता था ब्रांच जाने के लिए, एंड आफ्टर कमिंग बैक फ्रॉम ब्रांच एट 6 7 बज जाते जाते आते, तो 7 से लेके 9 बजे तक पढ़ता था, एंड आफ्टर 9 10 खाना वाना निकल जाया करता था एंड देन स्लिप्ट। ओके, सो बेसिकली द स्लीप वाज ऑफ अराउंड 5 to 6 hours, यस एंड फॉर हाउ लॉन्ग डिड इट कंटिन्यू द स्लीप ऑफ 5 to 6 hours? स्लीप ऑफ 5 to 6 hours कंटिन्यूड फ्रॉम अप्रैल टू टिल द इंटरव्यू। ऑलराइट, सो बेसिकली आफ्टर द नोटिफिकेशन, ओके। यस सो नाउ लेट्स कम टू द प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी। सो एज यू वर वर्किंग इन एसबीआई, सो आई मीन क्वांट रीजनिंग इन इंग्लिश तो आपका अच्छा होगा, बट आई वुड लाइक टू नो हियर एंड द एस्पिरेंट्स वुड डेफिनेटली लाइक टू नो हियर कि एसबीआई तक पहुंचने के लिए भी आपने ऑफ कोर्स क्वांट रीजनिंग और इंग्लिश की और जीए की प्रिपरेशन करी होगी। यस सर, सो लेट्स टॉक अबाउट द प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी फॉर फेज वन ऑफ आरबीआई स्टार्टिंग फ्रॉम क्वांट। ओके, और मैं चाहूंगा कि आप इनिशियली बताओ, बिकॉज आई नो कि आप एसबीआई में थे तो आपका क्वांट रीजनिंग अच्छा होगा, राइट? बट वो अच्छा कैसे हुआ दैट ऑल्सो वी वुड लाइक टू नो। ओके सो सर, क्वांट के लिए मैंने क्या किया था बिफोर एसबीआई, बिफोर जॉइनिंग एसबीआई, सो देर वाज दिस बुक टू क्लियर माय बेसिक्स व्हिच वाज आरएस अग्रवाल, द नेम इज क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड बाय आरएस अग्रवाल। दिस इससे से मैंने बेसिक क्लियर किया था, एंड फॉर द नेक्स्ट एडवांस लेवल जिसमें कि एसबीआई पीयू का मेंस एंड आरबीआई का प्रीलिम्स दोनों कवर होते हैं, वो है अपना सर्वेश के वर्मा, उनकी क्वांटम क्वांटम कैट बाय सर्वेश के वर्मा, उसके लेवल 1 2 3 मैंने किए थे। बट वन थिंग टू बी नोटेड कि मैंने वो एक बार नहीं की थी, मैंने उस बुक को 3 4 बार किया हुआ था। सो कुछ भी कर रहे हैं आप, अगर कोई क्वेश्चन कर रहे हैं उसमें अटक रहे हैं, तो प्लीज उस क्वेश्चन को सर्कल कीजिएगा ताकि हम नेक्स्ट टाइम आए तो आपको पता रहे कि ये क्वेश्चन लास्ट टाइम नहीं हुआ था मुझसे, अब क्या मैं इस क्वेश्चन को कर पा रहा हूँ अभी। जब तक कि सारे क्वेश्चन जो सर्कल्ड है वो आपके बिल्कुल हट ना जाए, तब तक यू आर नॉट परफेक्ट इन दैट चैप्टर, तो ये मेक श्योर कीजिएगा। और रही बात रीजनिंग की, रीजनिंग को लेके मैंने बेसिक्स ऑनलाइन किए थे स्टार्टिंग में, मैंने ज़्यादा फोकस पजल पर ना देके, मैंने ज़्यादा मिसलेनियस पार्ट पे, एंड दैट दिस आई अप्रोच्ड दिस आई फॉलोड इन एग्जाम ऑल्सो। उसमें क्या करता था कि पहले मिसलेनियस कर लिया करता था, उसके बाद ही मैंने पजल्स किए। तो इन रियल लाइफ ऑल्सो मैंने पहले स्टार्टिंग की थी मिसलेनियस पार्ट की, जैसे कि स्लॉग्स हो गया या फिर क्रिटिकल रीजनिंग हो गया, एंड कोडिंग डिकोडिंग डायरेक्शन सेंस इसको किया था, और उसके बाद जाके मैंने पजल्स किए थे। एंड ये सब मैंने यूट्यूब से ही किया था, नो अदर सोर्स, यूट्यूब से किया था। और क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के लिए मैंने एक एग्जाम पंडित है उनकी वेबसाइट से पीडीएफ डाउनलोड करके उनसे किया था। ठीक है, तो यहाँ पे एक क्वेश्चन है जो कि दैट हैज बीन आस्क्ड बाय स्टूडेंट्स अगेन एंड अगेन रिगार्डिंग क्रिटिकल रीजनिंग। सो व्हाट हैपेंस इन द क्वेश्चंस लाइक स्टेटमेंट कंक्लूजन एंड इन्फरेंस बेस्ड क्वेश्चंस में क्या होता है दैट ओके मुझे लगता है कि ऑप्शन बी इज द राइट आंसर, यू फील लाइक ऑप्शन सी इज द राइट आंसर, बट द एग्जामिनर फील्स लाइक दैट ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर। सो
हाउ कैन वी मैनेज दैट, हाउ शुड वी यू नो हाउ शुड अ स्टूडेंट कम टू द कंक्लूजन दैट ओके ऑप्शन ए इज द राइट आंसर. आई मीन व्हाट इज द स्ट्रेटजी बिहाइंड दैट, बिकॉज क्रिटिकल रीजनिंग के क्वेश्चन करने में ना स्टूडेंट डरता है, इसलिए वो क्या करता है कि वो पजल पे चला जाता है. बट पजल के साथ रिस्क है, हम सब जानते हैं, अगर वो सॉल्व नहीं हुई तो 10 मिनट गए, राइट. सो क्रिटिकल रीजनिंग को अगर हमें स्ट्रॉन्ग करना है या स्टूडेंट्स को स्ट्रॉन्ग करना है, उसका क्या तरीका है? ओके, सो पहली चीज, अगर आप क्रिटिकल रीजनिंग स्किप कर रहे हैं तो प्लीज उसको मत कीजिएगा, बिकॉज ये बहुत स्कोरिंग है. द ओनली थिंग इज कि आपको इसे प्रैक्टिस करनी पड़ेगी. और रही बात ये डिफरेंस ऑफ ओपिनियन की, उसमें क्या होगा कि अगर आप उसको इतना प्रैक्टिस करेंगे ना, तो फिर यू विल बी एबल टू गेस कि क्या ओपिनियन है एग्जामिनर का इसको लेके. तो फिर उसी हिसाब से यू विल जस्ट मोल्ड योर ओपिनियन एंड आंसर द राइट आंसर. सो बेसिकली प्रैक्टिस इज द की है. प्रैक्टिस इज द की फॉर एवरीथिंग. द मोर यू प्रैक्टिस द मोर यू विल बी यू नो आप ज्यादा उसमें एक्सपर्ट होते जाएंगे. यस सर, ठीक है. चलो अब हम आ जाते हैं इसके ऊपर कि जब आरबीआई का नोटिफिकेशन आया तो यू वर डिसेंट I believe in quant reasoning and English because you cleared the SBI PO exam. तो उसके बाद क्या strategy थी? Of course there was a need of brushing up the concepts, right? Yes sir. उसके बाद कैसे आपने इसको strategize किया? Okay sir, जब notification आई थी तो first thought was कि पहले मैं syllabus देखूंगा, क्योंकि अगर आप syllabus नहीं देख रहे हैं, आप कुछ भी random पढ़ रहे हैं, तो there is no point of doing that. तो पहले मैंने syllabus देखा कि मुझे इसमें क्या आता है और क्या नहीं आता है. और ये बात QRE की, तो QRE मुझे पता था कि मेरा इतना वीक नहीं है, तो उसको अगर मैं एग्जाम से एक महीने पहले 10 दिन ब्रश अप कर लूंगा तो इट विल डू, बिकॉज SBI निकाला हुआ है, तो बस कॉन्सेप्ट्स क्लियर है, बस थोड़ा ब्रश अप करना है उसको. और उसके सिवा अगर बात की जाए बाकी बाकी पार्ट्स की, तो आई न्यू कि मुझे क्या कवर करना है, जैसे कि फाइनेंस मैंने कितना कवर किया हुआ है SBI टाइम पे और कितना कवर करना है, एंड ESA मैनेजमेंट टोटली न्यू फॉर मी, तो उस पर थोड़ा मैंने ध्यान दिया था. ठीक है, तो GA पे आते हैं. फेज 1 का GA, देयर आर 80 क्वेश्चंस, ठीक है, एंड होल्ड्स अ मच सिग्निफिकेंट. यस सर, राइट, बिकॉज ऐसा कहते हैं कि अगर आरबीआई में जीए किसी का अच्छा है तो एग्जाम निकल जाएगा. तो व्हाट वाज द स्ट्रेटजी फॉर जीए, कैसे आपने जीए करा? एंड बार बार स्टूडेंट ये पूछते हैं कि कितने महीने का करना चाहिए, तो हाउ मेनी मंथ्स, फॉर हाउ मेनी मंथ्स यू कवर जीए, कहाँ से किया, एंड हाउ मेनी टाइम्स डिड यू रिवाइज ऑल दोज थिंग्स, बिकॉज आई बिलीव दैट इज समथिंग विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. सर, सो व्हाट वाज योर स्ट्रेटजी फॉर जीए? सर, GA मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है एग्जाम का, तो उसको मैंने थोड़े मल्टीपल सोर्सेज थे, बिकॉज अब RBI एग्जाम इतना इज नहीं रही कि आप एक सोर्स से लिमिटेड है कि आपका हो जाएगा. तो जनरल GA था जो लाइक डे टू डे लाइफ में चल रहा है, उसको मैंने कवर किया था अफेयर्स क्लाउड की PDF से, एंड द PIB वॉज जस्ट ऑल अबाउट यू सर, मतलब काफी हेल्प मिली PIB में, एंड देन RBI 247 गुलाबशाह मैम पढ़ाती थी, उससे पढ़ता था, एंड जो भी स्कीम्स थी पुरानी वाली या नई वाली भी, वो भी सर मैंने आपसे उसी किया सर. अच्छा, तो ये बेसिकली आपने अलग अलग सोर्सेज फॉलो करे थे टू यू नो कॉम्प्रिहेंसिवली कवर, बिकॉज इन फेज 2 आल्सो दे आस्क क्वेश्चंस फ्रॉम करंट अफेयर्स, सो वो भी रिक्वायर्ड होता है वहाँ पे. तो बेसिकली मंथली मैगजीन, चाहे अफेयर्स क्लाउड ले लें या स्पॉटलाइट ले लें, उसके अलावा PIB 247, RBI 247 एंड जो भी बजट इकोनॉमिक सर्वे वगैरह ये सब होता है, राइट. ठीक, मॉक टेस्ट पे आओ. व्हाट वाज द रोल ऑफ मॉक टेस्ट इन योर प्रिपरेशन? We'll talk about phase 1 right now. Okay. So how many mock tests did you give during your preparation? Sir, मैंने course आपका लिया था, तो उसमें you provided us 10 mock tests, हमने 10 को 10 दिए थे, और उसका फायदा ये होता है कि मतलब इसका पूरा negative positive दोनों है. Negative positive ये है कि अगर मतलब कि सर negative नहीं है ऐसा किसी भी हालत में, positive ही है. पहला ये कि मान लीजिए आपके अगर marks अच्छे आ रहे हैं, तो ये get a confidence कि मतलब हाँ, मतलब कि मैंने जो पढ़ रहा है मैं उनको आता है, मैं अच्छा कर रहा हूँ. और जस्ट इन केस यू गेट अ लो मार्क्स, तो उसको भी यू कैन टेक इट एज पॉजिटिव वे कि मुझे पता है मुझे क्या करना है इसमें, और मतलब कहाँ मैं बेटर कर सकता हूँ, बिकॉज मॉक एनालिसिस में यू गेट द आंसर्स, उसमें पता होता है कि आप किस आपके वीक एरियाज क्या है, आपके स्ट्रॉन्ग एरियाज क्या है, तो यू शुड नो कि आपको किस एरियाज पे काम करना है. तो इस मॉक टेस्ट देना बहुत जरूरी है मेरे ख्याल से, एग्जाम से पहले स्पेशली देना चाहिए उसको, राइट. और मॉक टेस्ट को एनालाइज कितना इंपॉर्टेंट है, मतलब ठीक है दे तो रहे हैं, बट क्या दे के छोड़ देना इज द राइट स्ट्रेटजी, या उसको एनालाइज भी करना चाहिए, और एनालाइज करते वक्त हमें क्या क्या चीजों का ध्यान रखना चाहिए? तो सर मतलब देयर इज अ सेइंग ना कि लर्न फ्रॉम योर ओन मिस्टेक्स. यस, तो मॉक बिल्कुल मॉक का एनालिसिस बिल्कुल वही है कि मतलब आपने जो गलती करी आप देख लीजिए आप कहाँ गलती कर रहे हैं, कहाँ आप लैग कर रहे हैं, और उसको कितना इम्प्रूव कर सकते हैं, एंड वेदर यू कैन इम्प्रूव इट और नॉट. जैसे कि मेरा सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड का जो चैप्टर है क्वांट में, वो मेरा इतना स्ट्रॉन्ग नहीं था, तो आई वाज नॉट इवन बॉदर्ड अबाउट इट कि मुझे पता है कि इतना मैं कुछ ना कर लूँ इस पर नहीं हो पाएगा. एंड एक और चीज़ है कि आपको हर चीज़ नहीं करनी होती है एग्जाम को लेकर, बट जो भी कर रहे हैं इतना कीजिए कि कुछ भी क्वेश्चन इससे आएगा तो मैं फाड़ दूंगा अच्छे से, मतलब कि अच्छे से करूंगा उसको. ठीक है, ठीक है. तो एनालिसिस बहुत ज़्यादा जरूरी है, उसको
यू कैन नॉट इग्नोर, भले ही आप 5 मार्क्स दीजिए बट 5 का भी अच्छे से एनालिसिस करना पड़ेगा आपको, वरना कोई पॉइंट नहीं है मॉक देने का। अच्छा, एनालिसिस में एक चीज मुझे और लगता है कि वो होनी चाहिए, जैसे अब आरबीआई में क्वांट का लेवल बहुत ज्यादा हाई है, यस, बोथ क्वांट एंड रीजनिंग दोनों का, तो 30 क्वेश्चंस तो आई थिंक बहुत बड़े बड़े मैथमेटिशियंस होंगे वो ही कर पाएंगे 25 मिनट्स में। तो क्वेश्चंस का सिलेक्शन सिखाता है हमें मॉक टेस्ट कि विच क्वेश्चन आई हैव टू सिलेक्ट व्हाइल sitting in the actual examination. So, ऐसा आपके साथ भी हुआ था while attempting the mock test? हाँ sir, definitely. मतलब first you should know about yourself कि आपका idea कौन सा strong है, कि अगर इस chapter question आया तो मैं कर लूँगा. अगर जैसे कि अब मेरे सामने question component test आ गया, मैं उस पर अगर time लगा रहा हूँ तो it's just wastage of my time and timer निकल जाएगा, पता भी नहीं चलेगा मेरे को. तो first you should know, पहला पेपर के 2 मिनट ना छान लीजिए 10-30 क्वेश्चन में कि आप कौन से क्वेश्चंस करने वाले हैं, क्वेश्चन क्वेश्चन नहीं करने वाले, बिकॉज कई बार क्या होता है कि इजी क्वेश्चंस एंड में होते हैं, टफ क्वेश्चंस स्टार्टिंग में होते हैं. तो इट्स ऑल अबाउट लक, तो लक पे डिपेंड इतना ना कीजिए और देख लीजिए 30 क्वेश्चन में कौन सा क्वेश्चन कर सकते हैं, जो कर सकता है उसको मार्क पर रिव्यू करके आगे बढ़िए. जब 30 क्वेश्चन हो जाएंगे पूरे रिव्यू करने के बाद, तब आप ऐसा रिवल क्वेश्चन को पूरा कीजिए. यस, आई थिंक दिस इज द राइट स्ट्रेटजी, बिकॉज ये जनरली जैसा आपने बोला कि इजी क्वेश्चन लास्ट में डाल देते हैं, इसके लिए हमें ये देखना पड़ेगा कि स्टार्टिंग का 1.5 मिनट 2 मिनट वी शुड लुक फॉर ऑल द क्वेश्चंस, राइट? ठीक है, सो लेट्स कम टू फेज 2 नाउ. फेज 2 पे आ जाते हैं. वी हैव 2 सब्जेक्ट्स, एफएम ईएसआई, वी हैव 2 डिफरेंट टाइप्स ऑफ पेपर, ऑब्जेक्टिव एंड डिस्क्रिप्टिव, एंड योर बैकग्राउंड इज फिजिक्स ऑनर्स, एंड आई बिलीव द साइंस स्टूडेंट्स जस्ट नो व्हाट इज ए प्लस बी इक्वल्स टू सी, दे डू नॉट नो द आर्ट ऑफ आंसर राइटिंग. यू डिड नॉट हैव एनी यूपीएससी बैकग्राउंड, सो आई बिलीव your writing skills were very poor. First thing I which I believe is this only. Then तो poor से तो काम चला नहीं होगा, तो उसमें कैसे improvement आया, ये सारी चीजें. Let's start from the syllabus, finance का, management का and ESI का. Okay. So अगर सिर्फ syllabus की बात की जाए apart from objective and subjective part, तो syllabus पहले मैंने देखा था, सबसे first चीज थी syllabus देखना RBI का जो given है वो, because अगर आपने वो ही नहीं कर रहे हैं and आप कुछ बाहर जाके कर रहे हैं तो there is no point of doing that. तो पहले स्टिक टू सिलेबस एंड देख आपको यहाँ पे फिल्टर की आपको कितना आता है कितना नहीं आता है. सो इफ आई टॉक अबाउट माई सेल्फ, मैं एसबीआई में था तो आई नो कि मुझे 70% फाइनेंस आता था, 30% आई हैव टू डू अबाउट इट. सो मैंने उसको पहले कवर किया था एंड इसके लिए मेरे सोर्सेज जो थे वो काइंड ऑफ फाइनेंस के लिए यूट्यूब ही था पूरा. जो भी टॉपिक नहीं आता है मेरे को, मैंने उसको यूट्यूब पर सर्च किया, उसकी जो वीडियोज हैं अच्छी रिव्यूज वाली उसको देखा एंड उसको नोट्स बना लिए. प्लीज रिमेंबर, नोट्स बनाना बहुत जरूरी है, बिकॉज अब हमेशा जब बैठ के वीडियोस नहीं देखेंगे किसी की भी, इन द एग्जाम एग्जामिनेशन हॉल के बाहर आपके नोट्स ही काम आएंगे जो आपने खुद से बनाए हुए हैं. yes. खुद से बनाना इज द मेजर थिंग, बिकॉज व्हेन यू राइट इन ओन हैंड राइटिंग ना तो आपको जल्दी अच्छे से याद रहता है वो. तो दिस वॉज अवर फाइनेंस की 70% वॉज कवर्ड फ्रॉम SBI टाइम एंड SBI के टाइम से, और अभी 30% मैंने यूट्यूब पे जाकर कवर कर लिया. देन इफ आई टॉक अबाउट देखिए मैनेजमेंट, मैनेजमेंट वॉज टोटली न्यू, मैंने कभी नहीं पढ़ा था उसको लेके, बट आफ्टर मीन्स आफ्टर प्री रिजल्ट मैंने पढ़ना शुरू किया मैनेजमेंट का. एंड उसमें जो आपका जो शॉर्ट नोट्स होते हैं हर चैप्टर के एंड में, बिकॉज टाइम काफ़ी कम था कि मैं 20 दिन में पूरी वीडियोज देखूंगा बैठ के, तो वो काफ़ी कम टाइम था. तो मैंने जो शॉर्ट नोट्स होते हैं उनकी वीडियोज उनके नोट्स बना लेते मैंने आपकी PDFs देख के, जो जो मेरे को लगा कि ये मुझे पॉइंट डालना चाहिए एग्जाम के व्यू से. प्लस जो टॉपिक्स मेरे को ऐसे कि स्टिल मैं थोड़ा डाउटफुल हूँ टॉपिक्स को लेकर, नोट्स से समझ नहीं आ रहा है, तो मैं यूट्यूब पे गया एंड देर वर टू चैनल्स, अमित के लाल एंड द्विवेदी चैनल, कोई द्विवेदी गाइडेंस आई गेस, तो उससे सर्च किया. उन दोनों को देखा, दे वर एक्चुअली रियली गुड टीचर्स मैनेजमेंट को लेकर, छोटी वीडियोज थी एंड टाइम बाउंड को लेकर वी आई हैड टू स्टिक टू टाइमिंग ओनली. ठीक है, सो नाउ लेट्स कम टू ESI. ESI में क्या स्ट्रेटजी थी, बिकॉज ESI के ऑब्जेक्टिव में जनरली सारे क्वेश्चंस करंट अफेयर्स के होते हैं, बट स्टैटिक ऑफ कोर्स वी हैव टू फोकस ऑन द स्टैटिक पार्ट बिकॉज ऑफ द सेकंड पेपर डिस्क्रिप्टिव. सो व्हाट वाज द स्ट्रेटजी इन ESI? ESI को लेके आई गेस फर्स्ट थिंग मैं बोलना चाहूंगा कि लोग काफी डरते हैं ESI को लेके, इतना नहीं है अगर आप, क्योंकि कुछ चीजें इसमें बहुत बेसिक भी होती है, पढ़ के आए हैं स्कूल टाइम पे, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल पॉवर्टी अनएम्प्लॉयमेंट, ये आपको पता है क्या होता है बेसिकली. नाउ यू हैव टू जस्ट डिग डीपर कि इसमें और क्या क्या तरह के होते हैं, क्या क्या स्टेप्स हैं. फॉर एग्जाम्पल इफ आई टॉक अबाउट ESI, तो ESI में मुझे नहीं पता था कि डेमोग्राफिक डिविडेंड क्या होता है, तो वो चीज़ें पढ़ी थी मैंने. बट जो चीज़ें आती भी हैं मेरे को, फॉर एग्जाम्पल पॉवर्टी, उसको पढ़ना पड़ेगा कि पॉवर्टी कितने तरह की होती है एंड उसके जो फैक्ट्स दिए गए हैं न्यूज़ पेपर वगैरह में, या फिर कोई रिपोर्ट आई है नीति आयोग की, कोई रिपोर्ट है उसमें, देयर वाज सम रिपोर्ट आल्सो उस टाइम पे कि पॉवर्टी का जो लेवल है वो काफ़ी कम हुआ है वर्ल्ड बैंक के अकॉर्डिंगली इंडिया में. तो ये चीज़ आपको देखनी पड़ेगी. ESI के लिए आपको स्टैटिक
भी रिलेट करना पड़ेगा करंट अफेयर से, क्योंकि यही स्ट्रेटेजी यही सही कि यू यू शुड नो कि कौन सी स्कीम कब कहाँ डालनी है. इफ यू नो दैट देन ईएसआई का इजीली क्रैक हो जाएगा. तो बेसिकली ईएसआई जो है वो स्टैटिक तो है, साथ में वो करंट भी डिमांड करता है. बिकॉज ऑफ कोर्स पॉवर्टी ऐसा टॉपिक है या अनएम्प्लॉयमेंट ऐसा टॉपिक है या कोई और भी अगर हम टॉपिक लें तो ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि बहुत डायनामिक है. यस, वी ऑलमोस्ट डेली वी हैव अ डिफरेंट काइंड ऑफ रिपोर्ट रिगार्डिंग दैट. वी कैन ऑल्सो कनेक्टेड टू द गवर्नमेंट स्कीम्स, वी कैन ऑल्सो कनेक्टेड टू द एनुअल सर्वेज, वी हैव एनएफएचएस, वी हैव पीएलएफएस, सो एवरीथिंग इज रिलेटेड टू ईएसआई. तो आई थिंक करंट पर फोकस करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. ठीक है, तो आंसर राइटिंग पे आते हैं. तो कैसे आंसर राइटिंग को आपने अच्छा करा, व्हाट वाज द स्ट्रेटजी इन आंसर राइटिंग और कैसे वो कॉन्फिडेंस आया? बिकॉज स्टूडेंट्स जनरली आस्क दिस क्वेश्चन टू अस दैट आई एम अ साइंस बैकग्राउंड स्टूडेंट, आई डोंट नो हाउ टू राइट, आई एम एन इंजीनियर, आई डोंट नो हाउ टू राइट. सो यू कैन बी द परफेक्ट एग्जाम्पल फॉर दैट, दैट यू वर यू आर एक्चुअली अ साइंस बैकग्राउंड स्टूडेंट एंड यू क्लियर दिस एग्जामिनेशन एंड ऑफ कोर्स देर आर द डिस्क्रिप्टिव आंसर्स. So how did you strategize all these things? Okay, so कुछ लोग ऐसे होंगे जो मेरी तरह फर्स्ट टाइम आंसर लिखने बैठे होंगे, तो उनके लिए आई वुड जस्ट सजेस्ट कि आप अपने स्कूल डेज में जाइए, वापस जाइए. आपको टीचर बोला करती थी, जो कि मैंने भी वही रिकॉल किया था, कि आपको कुछ भी आंसर लिखना है तो ऑलवेज स्टार्ट विद अ हेडिंग एंड सब हेडिंग देन सब पॉइंट्स. तो अगर फॉर एग्जाम्पल अगेन आई टेक द एग्जाम्पल ऑफ ईएसआई, उसमें टेक एग्जाम्पल ऑफ पॉवर्टी, तो फर्स्ट आई विल जस्ट राइट हेडिंग पॉवर्टी. Then I will make a sub point की definition उसकी, then उसकी types, then उसको लेके अभी जो भी data है India में वो, and then steps taken by government to eradicate poverty in India. तो अगर आप sub points को लेके चलेंगे ना, और आपको एक paper पर लिखना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि आपके mind में है, paper लिखिए उसको और type करते हुए just elaborate those points. आपको जितना उसको elaborate कर पाएंगे उतना कीजिए. That's the main strategy of ESI. Or of any descriptive tracking, just to make sub points and then elaborate. So basically a proper structure have to be followed. And yes, this structure. We have been telling students, you know, 100 times, 1000 times that there is a structure of an answer. Ek answer ki ek structure hota hai. And I think in every answer, as you said, we need to follow the same structure. We need to give the introduction. We need to give the sub points which have been asked in the question. And then we need to conclude. Yes, that's it. Okay, so how difficult it was, right? How difficult it was in managing the, you know, in managing the answer writing through the keyboards. Because ab kuch logo ki speed kam hoti hai, kuch logo ki speed zyada hoti hai. To kya lagta hai ki kitne time mein hum practice karke usko upar la sakte hain? I mean, of course, you cannot tell that exact time. I understand that, but there are some, because you were working in SBI, so you were well aware of the computer things. But some people are there. Some aspirants are there who are not working anywhere. They are just studying at their home. तो उनको कैसे वो प्रैक्टिस करना चाहिए, कितना टाइम को लगना चाहिए, कितनी स्पीड उनकी हो कि काम चल जाएगा, राइट? तो थोड़ा सा इसके बारे में. ओके, सो स्टार्टिंग में जब आप बैठेंगे एग्जाम आंसर टाइप करने अपना, काफी दिक्कतें आएंगी. फर्स्ट यू विल बी वेरी स्लो टाइपिंग करने में, आप पता नहीं होगा आप लिखें क्या. यू विल जस्ट ब्लैंक कि आप बस खोल के बैठे हैं अपना वर्ड डॉक्यूमेंट, किसमें लिखूँ क्या मैं. बट इफ़ यू स्टार्ट राइटिंग फॉर द फर्स्ट टाइम ना, धीरे धीरे आपकी स्पीड बनेगी, आपको गलतियाँ दिखेंगी अपनी, एंड साइड बाई साइड आपकी टाइपिंग स्पीड भी इम्प्रूव होगी. तो टाइपिंग स्पीड इतना इशू नहीं है अगर आप लोग कंसिस्टेंसी है. आप फॉर टू इम्प्रूव टाइपिंग स्पीड आप क्या कीजिए कि अगर आप रोज आधा घंटा रात का भी कुछ टाइपिंग में लगा रहे हैं, आप इतने ऑनलाइन टेस्ट आते हैं टाइपिंग के और उसमें भी कर रहे हैं हल्का फुल्का, चलेगा. 60 words per minute आपका या 50 भी है, इट्स मोर देन फाइन. ठीक है, तो आई थिंक वही चीज है. अब ये मेरे को ये वाली चीज जो आपने भी बताई काफी इंटरेस्टिंग है. वेरियस स्टूडेंट्स वर सेइंग दिस दैट आई जस्ट गॉट ब्लैंक व्हाइल राइटिंग द आंसर. तो ये सबके साथ ही होता है, और ये मैं बोलता रहता हूँ कि सबके साथ होता है, आप अकेले नहीं. तो मैं अभी भी फिर से बताना चाह रहा हूँ आप लोगों को, ये सबके साथ होता है, डोंट यू वरी. ठीक है, तो जस्ट स्टार्ट राइटिंग इट एंड यू विल गेट देयर, राइट? ओके, सो कुणाल, लेट्स कम टू द इंटरव्यू पार्ट नाउ. सो what was the strategy of preparation of interview and how was the actual interview? What were the types of questions? What were the questions in the actual interview? So we'll be starting from the preparation. Okay. So agar main interview ki baat karun sir, to interview mein maine I guess main se zyada padha hoga. There was nothing jo main na padha ho interview ko leke. So I have gone through this RBI functioning book which is available on RBI website only. उसको मैंने 5-6 बार पढ़ा होगा मिनिमम, हाईलाइट करके 200 पेजेस की है, 5-6 बार पढ़ा होगा.
नेवर इन माई लाइफ आई हैव रेड न्यूज़पेपर्स, मैंने वो भी शुरू कर दिए थे, मिंट एंड इकोनॉमिक टाइम्स। देन उसके सिवा PIB और करंट अफेयर्स फॉलो कर रहा था। ऐसा नहीं था कि अगर एक मेन स्केल हो गया तो दे वॉन्ट आस्क अबाउट एनीथिंग, क्योंकि मुझसे पूछा भी गया था, मुझसे इंटरव्यू पूछा गया था कि बताओ कि अभी के टाइम पे गोल्ड रिजर्व कितना है RBI का। तो अगर आपको नहीं पता है कि उस टाइम पे कितना था, क्योंकि उस टाइम पे गोल्ड रिजर्व काफी फ्लक्चुएट कर रहा था, क्योंकि देर वॉज वेरी अनसर्टेनिटी इन मार्केट। सो आपको अगर आप इफ यू आर नॉट अवेयर अबाउट करंट अफेयर्स उस टाइम पे, तो आप वो आंसर नहीं दे पाते। तो प्लीज ध्यान रखिएगा, इंटरव्यू के टाइम पे आपको जो आप फॉलो करते आ रहे हैं प्री से लेके, उसको फॉलो करते रहना होगा। यू कैन नॉट लीव एनीथिंग, लाइक आप सोच रहे हैं कि आप करंट अफेयर्स ना पढ़ेंगे तो चल जाएगा। आप यू जस्ट हैव टू ऐड एक्स्ट्रा, जो भी एक्स्ट्रा आप कर सकते हैं। मैंने न्यूज़पेपर ऐड किया, मैंने आगे फंक्शनिंग बुक ऐड करी, वो सब कर सकते हैं। एंड अगर बात करूँ अपने क्वेश्चन के लेके, तो कुछ क्वेश्चन मतलब कि बेसिकली अगर मैं बताऊँ तो इंटरव्यू आपके जो बायोडाटा है, जो आपको फॉर्म मिलता है, उसके राउंड रिजॉल्व करता है। तो प्लीज उसको काफी केयरफुली फिल कीजिएगा, जो भी फिल करेंगे वो पूछा जाएगा, क्रॉस क्वेश्चन किया जाएगा। तो डोंट लाई इन दैट। एंड जैसे मेरा SBI था, तो उसमें मेंशन था SBI में काम कर रहा हूँ, तो मुझसे पूछा गया कि आप SBI में क्या करते हैं एंड कब से काम कर रहे हैं। एंड देन फिजिक्स के बाद आपने SBI क्यों चूज किया, क्योंकि मैंने आंसर किया भी था उस टाइम पे, बिकॉज माई ऑनेस्ट आंसर वॉज कि इन फिजिक्स आई हैव टू स्टडी मच मोर टू गेट अ जॉब, एंड आई एम नॉट दैट फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग, सो आई हैड टू गो विद द बैंकिंग सेक्टर, एंड आई गॉट द जॉब वेरी क्विकली एज कम्पेयर टू अदर सेक्टर्स। सो यू हैव टू बी ऑनेस्ट इन योर इंटरव्यू, जो भी बोल रहे हैं। प्लस इफ यू डोंट नो अबाउट एनी थिंग, तो जस्ट से कि आई विल जस्ट लुक अप टू इट, आई विल जस्ट सर्च अबाउट इट। एंड कुछ क्वेश्चन मुझे याद हैं, जैसे कि गोल्ड रिजर्व मैंने बताया आपको अभी, देन ट्रेड्स प्लेटफॉर्म, क्योंकि मैं SME में था, तो मुझसे पूछा गया ट्रेड्स प्लेटफॉर्म क्या होता है। फिर तो मुझसे पूछा गया था कि कोविड में क्या स्टेप्स किए थे RBI ने टू मतलब कि सपोर्ट करने के लिए बैंकिंग सेक्टर को। एंड फिर मुझसे ये पूछा कि RBI ने बैंकिंग सेक्टर में स्पेसिफिकली SME सेक्टर्स को सपोर्ट करने के लिए क्या किया गया था। तो ऐसे मुझसे पूछा गया। देन मुझसे पूछा गया था कि मतलब कि RBI क्यों फॉर्म किया गया था। दिस बेसिक्स क्वेश्चंस वह पूछते हैं, बट मेजरली 70% आपका इंटरव्यू आपके बायोडाटा फॉर्म के अराउंड इन्वॉल्व करेगा। तो उसको प्लीज ध्यान से भरेगा जो भी भर रहे हैं। यस, ऑनेस्टी इज द की हियर इन द बायोडाटा यस फॉर्म, डेफिनेटली सर, स्पेशली इन द इंटरव्यू, इन द एक्चुअल इंटरव्यू ऑनेस्टी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। डेफिनेटली तो मॉक इंटरव्यूज भी दिए थे आपने? यस सर। मैंने मॉक इंटरव्यू दिया था, मैंने ऑलमोस्ट हर प्लेटफॉर्म का मॉक इंटरव्यू दिया था, बट मुझे जो ऑनेस्टली मतलब हेल्पफुल लगा था, नॉट प्रमोटिंग एनी चैनल, बट मुझे वो आपका ही लगा था, बिकॉज उसमें मैंने मतलब मैंने देखा कि जो बेसिक चीजें मुझे पता है, मैं वो भी सही से नहीं बोल पा रहा हूँ। तो उसमें जो सर थे, आई डोंट रिकॉल हिज नेम, उन्होंने काफी मुझे हेल्प किया था। ही टोल्ड मी वेरी पोलाइटली कि ये आपको इम्प्रूव करना चाहिए, एंड उसमें मैंने काम किया भी। तो एक्चुअली अगर मैं मॉक इंटरव्यू नहीं देता, तो इतना कॉन्फिडेंस प्लस जो फियर होता है ना बोर्ड के सामने बैठने वाला, वो नहीं निकल पाता। ठीक है, तो ये सब चीजें आई थिंक ठीक है, बट मुझे लगता है कि एक चीज मैं आपसे पूछना चाहूंगा जो कि मैंने ऑब्जर्व करी, कि रिवीजन का क्या रोल रहता है ड्यूरिंग द एंटायर प्रिपरेशन। अब जैसे अभी RBI के 2024 के जो लोग हैं वो तैयारी करेंगे, तो उनके दिमाग में अभी से मैं चाहता हूं कि ये चीज इनकलकेट की जाए, दैट व्हाट इज द रोल ऑफ रिवीजन व्हाइल प्रिपेयरिंग फॉर एनी एग्जाम, नॉट ओनली RBI, नॉट ओनली NABARD, एनी एग्जाम। सो व्हाट इज द रोल? तो मेरे ख्याल से रिवीजन से बड़ा रोल किसी का चीज का भी नहीं है। किसी भी एग्जाम को लेके, अगर आप रिवाइज कर रहे हैं कुछ भी, और आप उस मतलब कि आप कुछ न्यू पढ़ रहे हैं उसको रिवाइज नहीं कर रहे, देयर इज नो पॉइंट। ऐसा कितने बार हो सकता है, कितने बार हुआ भी होगा, आपको लगता है कि आपने करंट अफेयर्स कवर किए हैं 6 महीने के, आपने रिवाइज ही नहीं किया उनको, आप उसको रिकॉल ही नहीं कर पा रहे एग्जाम में जाके, तो वो आपको एग्जाम में एंजाइटी भी देगा, देर इज नो पॉइंट इन दैट। सो प्लीज रिवाइज कीजिए। मैंने आई थिंक मैंने PIB में PIB की जो PDF थी आपकी सर, उसको मैंने हर हर PDF को, एवरी सिंगल PDF को मैंने मिनिमम 7 to 8 times रिवाइज किया होगा। तो प्लीज रिवीजन इज द की, नो मैटर कितना पढ़ रहे हैं आप, अगर रिवाइज नहीं कर रहे हैं, अपने नोट्स से रिवाइज नहीं कर रहे हैं, देर इज नो पॉइंट ऑफ डूइंग एनीथिंग, आपका सारा काम वेस्ट जाएगा। यस, आई थिंक वो बहुत फेमस सेइंग है कि एक यस चीज को 10,000 बार करो, 10,000 चीजों को एक बार हाँ मत करो। राइट, सो यू नीड टू बी सिलेक्टिव व्हाइल यू आर प्रिपेयरिंग फॉर एनी यस सर एग्जामिनेशन, एंड यू हैव टू फेथ, यू हैव टू जस्ट ट्रस्ट विद द सोर्सेज व्हिच एवर यू आर फॉलोइंग। राइट, ओके, सो नाउ लेट्स कम टू द करंट जर्नी कुणाल, इन विच यू आर इन, यू आर करंटली वर्किंग एज एन RBI ग्रेड बी ऑफिसर, एंड यू हैव बीन अलॉटेड द डिपार्टमेंट ऑफ सुपरविजन। So I would like to know here that what is the process after clearing the examination, because generally है ना student का doubt आता रहता है, so आपसे जब ये answers आएंगे तो I think ये काफी student को trust भी होगा इस चीज के ऊपर।
So please tell us that what is the process after clearing the examination. Now you have your list in the name. Now what will happen? Okay. So कुछ time बाद आपके पास selection advice आता है कि आपका selection हो चुका है. Because कई बार क्या मतलब I was not able to believe कि ये मेरा roll number है. So I was doubtful कि even though it matches word by word क्या but क्या मेरा नाम है वो या नहीं है. तो उसको confirm करने के लिए you get a selection advice mail कि आपका selection हो चुका है and further communications आपके इस mail से किए जाएंगे. उसके बाद then you get the medical. आपका मेडिकल होता है उसके बाद पूरा डिटेल मेडिकल होता है उसमें एंड देन उसके बाद उसके कुछ टाइम बाद यू गेट द पोस्टिंग. सो रिजल्ट से लेके पोस्टिंग मिलने तक का टाइम पोस्टिंग मतलब प्लेस ऑफ पोस्टिंग मिलने का टाइम होता है अराउंड 1.5 महीने का. तो 1.5 महीने आपको मेडिकल ये सब चीज़ें करनी पड़ती है, फॉर्मेलिटीज, NOC लेना पड़ता है अपनी जगह से, लिविंग, ये सब चीज़ें. उसके बाद यू गेट अ ज्वाइनिंग. प्लेस ऑफ पोस्टिंग मिलने के बाद 1 महीने बाद हमारी ज्वाइनिंग हुई थी. तो उसके बाद ये जस्ट गो फॉर डीवी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एंड दैट्स ऑल, दैट्स ऑल फॉर द डे. ओके, नॉर्मल चीजें होती हैं. सो हाउ डिड इट फील व्हेन यू फर्स्ट स्टेप इनटू आरबीआई ऑफिस एज एन आरबीआई ग्रेड बी ऑफिसर? हां, बिकॉज़ इट्स अ ड्रीम फॉर यू नो लाख्स ऑफ पीपल अराउंड देयर. सो हाउ डिड इट फील? आई मीन आई नो दैट इट इज नॉट एक्सप्रेसिबल, बट इफ यू कैन एक्सप्रेस इन वर्ड्स, सो आई वुड लाइक टू हियर दोज वर्ड्स. यस सर, जैसे आपने बोला कि एक्सप्रेस नहीं हो सकती है, बट आई विल ट्राई कि स्टैंडिंग आउटसाइड द आरबीआई ऑफिस एंड लुकिंग एट द ऑफिस गिव्स यू अ वेरी गुड फीलिंग. कि मतलब इफ यू लुक बैक द इफ यू लुक बैक 1 ईयर बैक ना, तो यू मस्ट बी थिंकिंग कि इस टाइम में पहले कहाँ था. आई वॉज जस्ट थिंकिंग अबाउट दिस बिल्डिंग एंड नाउ करंटली आई एम इन दिस बिल्डिंग. तो वो फीलिंग लाइक ड्रीम टू रियलिटी में जाने की काफ़ी अच्छी होती है. ट्रस्ट मी, वो चीज़ मतलब विद SBI भी हुई थी, RBI भी हुई है. नो मैटर वेयर यू गो और आपका ड्रीम पूरा हो रहा है, तो इट वुड बी अ वेरी नाइस फीलिंग. यस यस, ऑलराइट कुणाल. सो इट वाज नाइस टॉकिंग टू यू, बट बिफोर लीविंग दिस सेशन आई वुड लव दैट यू गिव सर्टेन मैसेज टू आर द करंट टू द करंट एस्पिरेंट्स दैट दे कैन आल्सो बी एट द प्लेस वेयर यू करंटली आर. ओके, सो माई ओनली एडवाइस वुड बी कि जो भी आप कर रहे हैं ना, फॉर एग्जाम्पल इफ यू आर स्टडिंग टुमारो, तो डे बिफोर आप एक टू डू लिस्ट बनाइएगा. टू डू लिस्ट आपको बहुत ज़्यादा फोकस करेगी आपको अपना डे ऑर्गेनाइज करने में, कल क्या करना है. कई बार क्या होता है कि यू जस्ट वेकअप एंड यू डोंट नो वॉट टू डू, कब वो क्या पढ़ना है. बट अगर आपके पेपर वो चीज़ लिखी हुई है कि आपको क्या करना है आज, तो उससे आप काफ़ी डिसिप्लिन रहेंगे. वन थिंग इज फॉर श्योर, डिसिप्लिन इज द मोस्ट प्रायोरिटी, मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग वाइल प्रिपेयरिंग फॉर एनी एग्जाम, चाहे वो SBI हो, RBI हो, कुछ भी हो. डिसिप्लिन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. ओके, एंड वन चीज आई फॉरगॉट टू मेंशन, मेरा जो करंट अफेयर्स का पार्ट था इट वाज लिमिटेड टू 6 मंथ्स ओनली. मोर फोकस्ड वाज ऑन 4 मंथ्स, बट 6 मंथ्स तक लेके गया था उसको. सो दैट्स ऑल. ऑलराइट कुणाल, सो इट वाज वंडरफुल टॉकिंग टू यू. आई होप द स्टूडेंट्स, द करंट एस्पिरेंट्स आर गोइंग टू लर्न अ लॉट फ्रॉम यू. इनफैक्ट आई हैव लर्नड अ लॉट ऑफ थिंग्स फ्रॉम यू. द मोस्ट इंपॉर्टेंट इज दैट perseverance and determination that you have in you, and I wish you all the best in this RBI journey, and I wish ki aap bahut aage jao. Kuch nahi to deputy governor tak to pahunchna hi hai. Let's see, sir. All right, so guys, this was Kunal Chaudhary for us. I hope you guys have enjoyed this session, enjoyed this interview. There were various things that you can learn from the journey of Kunal Chaudhary. So चलते हैं फिर अगले किसी सेशन में मिलेंगे. बट इफ यू हैव एंजॉयड दिस सेशन, यू नीड टू हिट द लाइक बटन एंड सब्सक्राइब टू द चैनल, एंड अपने दोस्तों, यारों, रिश्तेदारों, बंधुओं सबके साथ शेयर कर दो, सो दैट दे कैन आल्सो एंजॉय इट. टिल देन, कीप स्टडिंग एंड कीप स्टडिंग हार्ड. गुड बाय, टेक केयर एंड गॉड ब्लेस.